आओ देखो कितनी सारी इसमें गाड़ियां रखी हुई हैं। वाव ये देखो कितने प्यारे प्यारे घर हैं। वाव ये देखो। वाव इसको रख देते हैं इधर। ये देखो कितना प्यारा घर है। ओ यहाँ तो बहुत सारे घर हैं। वाव इसमें ढेर सारी गाड़ियां भी रखी हुई हैं। वाव वेरी एस्टिक। वाव नाइस। ये देखो बहुत सारे हैं। ये देखो अरे और भी हैं। ओ वाह ये देखो इसमें तो बस भी है। ये देखो कितनी प्यारी बस है। ये देखो ओ वाह ये देखो बहुत सारे घर रखे हुए हैं। ये देखो ओ वाह इनको भी यहाँ रखते हैं। ओ बहुत सारे घर हैं। ओ गाड़ियाँ भी हैं इसमें ट्रक भी हैं। चलो इनको यहाँ रख देते हैं और देखते हैं इसमें क्या क्या है। वाह ये देखो कितनी प्यारी गाड़ी है। ये देखो वाह ये तो काफ़ी बड़ी गाड़ी है। ये देखो इसमें कौन बैठा हुआ है। ये देखो ड्राइवर देखो कितना प्यारा बैठा हुआ है। वाह ये देखो इससे मिट्टी भरते हैं। ये देखो मिट्टी भी भर देते हैं। ये देखो वाह ये देखो कितनी मिट्टी आ गई। ओह ओह वाह इसमें तो ट्रक भी है। नाइस कार। वाह ओह ये देखो कितनी प्यारी है। वाह इसको ऐसे रखते हैं। ये देखो कितना बड़ा ट्रक है। वाह देखो कितना हैवी ट्रक है। वाह ये तो बहुत ही प्यारा है। नाइस कितना प्यारा है। ओहो ये देखो और बहुत सारी बहुत सारी कार्स हैं। ये देखो ये देखो वाह ये वाइट वाली ये देखो कितनी प्यारी हैं। दोनों सेम हैं। चलो इनको भी यहाँ रख देते हैं। वाह ये देखो इसको रख देते हैं ट्रक के ऊपर सेम सेम। ये देखो ये भी ऐसी है। ओ और देखते हैं। वाह ये देखो और भी है इसमें। ये देखो इसमें तो शेर राजा बैठे हुए हैं। ये देखो कितना प्यारा लग रहा है। ओ और देखते हैं। ओ ये देखो टिम टिम भी है। वाह कितना प्यारा है। नाइस मज़ेदार है अपना टिम टिम। वाह ये देखो टिम टिम चलता है। ये देखो कितना प्यारा टिम टिम है। ये देखो बहुत ही प्यारा। चलो और दिखाते हैं आपको। ओहो ये देखो कितनी प्यारी जीप है। वाह देखो ये तो मिलिट्री वाली है। ये देखो कितनी प्यारी है जीप। ये देखो कितना प्यारा है। ये देखो वाह कैसे चलती है। बहुत बड़ी है कितनी प्यारी है। वाह मज़ा आ गया। वाह छोटा भीम इसमें बैठेगा। जग्गू बंदर भी बैठेगा। वाह इसमें तो बेबी भी है। ये देखो वाह बेबी को देखो बेबी किसमें क्या कर रही है। चलो बेबी को इधर रख देते हैं। ये देखो बेबी ट्रक के पास खड़ी हुई है और दूसरी बेबी लेकर आते हैं। ये देखो वाह इसमें तो एक और बेबी है। ये देखो बहुत सारी हैं। ये देखो कितनी प्यारी लग रही है बेबी। ओहो ये देखो इसकी कलर है। ये देखो वाह और देखते हैं क्या क्या है इसमें। ओ ये देखो बस भी है इसमें। ये देखो बस भी है इसमें और हैं और देखते हैं। वाह ये देखो जेसीबी भी है इसमें। वाह कितनी प्यारी जेसीबी है। वाह देखो कितनी बड़ी जेसीबी और प्यारी लग रही है। ओहो ये देखो इसमें तो देखो कितनी सारी और गाड़ियां हैं। वाह ये देखो वाह वेरी नाइस। ये तो एरोप्लेन है। ये देखो वाह कितना प्यारा एरोप्लेन है। ये देखो बहुत ही बड़ा एरोप्लेन है। इसको चला के देखते हैं। वाह ये देखो सबसे बढ़िया तो एरोप्लेन है। ये देखो धुक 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 धुक। वाह ये देखो जा रहा है आसमान में। वाह देखो कहाँ गया। वाह इसको रख देते हैं इधर। अब दूसरा दिखाते हैं। ओहो ये क्या है। ये तो नाव है। नाव देखो कितनी प्यारी है। ये देखो नाव चलती है। ये देखो बहुत ही प्यारी लग रही है नाव। ये देखो और देखते हैं। ओहो इसमें स्पाइडरमैन भी है। ये देखो क्या कर रहा है। वाह ये तो डमरू बजा रहा है स्पाइडरमैन। ये देखो इसके अंदर स्पाइडरमैन छिपा हुआ था। ये देखो मैंने निकाला। इसको रख देते हैं इसके ऊपर। वाह देखो स्पाइडरमैन कितना प्यारा लग रहा है। टिम टिम के ऊपर बैठा है। वाह ये देखो इधर बेबी भी है। वाह ये देखो स्पाइडरमैन कितना प्यारा लग रहा है गाइस। और देखते हैं क्या है। ओह ये देखो नाइस। ये वाली कार देखो ये तो बहुत ही बेहतरीन लग रही है। ये देखो बहुत ही प्यारी कार है। चलो इसको चला के देखते हैं कैसे चलती है। वाह इसके पीछे तो ये देखो लगा हुआ है। ये देखो कितनी प्यारी कार है। ये देखो अपने हाथ से चलती है। चलो वो देखो वाह कितनी प्यारी है।
ये देखो और देखते हैं। ओ एक और मिल गया इसमें, ये देखो ये तो एवेंजर है। चलो एवेंजर को रख देते हैं यहाँ पे। देखो हमारे पास 2 हो गए हैं, एक ये और एक ये देखो मोटू और ये देखो पतलू, ये है छोटा भीम और यहाँ पे बेबी। तो बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।